الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سوبليكيشن واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله الكريم والحمد لله رب العالمين یہ اللہ تعالیٰ کی آخری آیات جو ہے اس میں دعا ہے بڑی زبردست قسم کی کہ وہ آخر دیوانا الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم اور سلامتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر والحمد للہ رب العالمین اللہ کے لیے ہے جس جو رب ہے دونوں جہانوں کا ان دی اینڈ اور کلیم از دیٹ پیس ٹو بی اللہ دی آلمائٹی دا لارڈ آف دا ورلڈز اینڈ دا بلیسنگز آف دا گریٹنگ ٹو دی گلوریس پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم پیس بی اپان ہم اینڈ پیس to be Allah, the Almighty, the Lord of the worlds. Ameen, summa ameen. To Allah Ta'ala ki bahut badi neamatein, Allah Ta'ala ki bahut badi rehmatein, hum par har waqt jo hai woh nazil hoti hai. Aur hum jo hai, uske mashkoor nahi hote. To hume koshish karni chahiye ki hum Allah ke har waqt mashkoor rahein. To shakkarun, ہمیشہ شکر گزار رہو تفکر ہو آپ سوچتے رہو اور تفکر کرتے رہو یہ تمہارے لیے بہتری ہے تو آج ہم دو ٹاپکس کو ڈسکس کریں گے ایک تو حکیم صاحب کو ڈسکس کر لیتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ انٹرپلور تو ہم اس کو ڈسکس کریں گے واٹ از انٹرپلور اور جو ہمیں اس میں جو ہے وہ انٹرپلور کے اندر جو ہے وہ کون سی جو ہے وہ چیزیں آتی ہیں کیسے ہم اس کو جائیں گے بہتر کر سکتے ہیں یہ انٹرپلور ہوتا کیا ہے تو فیوچر کے اندر ہمارا جو ہے اس کا کیا کردار ہوگا اور یہ ٹائم جو ہے اصل میں انٹرپلور کا ہے تو اس کو ہم نے اس سے فائدہ اٹھانا ہے پوری دنیا گلوبل ورلڈ بن رہی ہے تو ہم اس کو جو ہے وہ جانیں گے اور سمجھیں گے اور اس کے بعد جو ہے اس کی ٹریجڈیز کو اور اس کی اسٹریٹجیز کو جو ہے وہ اپنا کے جو ہے وہ نئی دنیا کا آغاز نئے بزنس کا آغاز نئے آئیڈیا کا آغاز ہم کریں گے تو پہلے ہم کچھ پرانے آئیڈیاز کو ہم ڈسکس کر لیں آج کا ہمارا ٹاپک ہے جی حکیم محمد اسماعیل صاحب لکھنوی لکھنؤ میں جو ہے بہت بڑے حکمران جو ہے پیدا ہوئے یہ بھی ایک بہت زبردست حکیم تھے ان کا جو ہے ہر تکلیف گوارا کر کے بچوں کی تعلیم و تربیت کو اولیت اور باقی ضروریات کو ثانوی درجہ دینا جو ہے یہ ایک بہت بڑا جو ہے بڑا بہت بڑا کام ہے جس میں اصل میں ہوتا کیا ہے جی علم و فن کی مشعل کو روشن رکھنا جو ہے وہ بہت ہی ضروری ہے علم کون سا علم طب اور فن کون سا طبابت تو یہ ان کا ضروری ہے کہ ہم جو ہے اس کو اپنے جو ہے ملک کے اندر رائج رکھیں حکیم محمد یعقوب صاحب کے صاحبزادے تھے حکیم محمد اسماعیل صاحب لکھنوی ان کا اپنا ہی جو ہے وہ بڑا خوش مزاج تھے خوش الحاظ تھے خوش بخت تھے اور بہت ہی پیارے جو ہے ان کی جو ہے وہ چیزیں تھیں ان کو شوق تھا ورزش کا سیر کا اور جو ہے وہ ہنسی مذاق کا طنز و مزاح کا تو اس لیے یہ ان کی مشہوری جو ہے اپنے والد صاحب کے ساتھ انہوں نے مطلب کیا پہلے اس کے بعد ان کی شہنشاہیت ان کی خوبصورتی اور ان کے جسم کی بناوٹ اتنی پیاری تھی کہ لوگ جو ہے ان کو دیکھنے کے لیے جو ہے وہ آتے تھے اور خوبصورت جو ہے نسخہ نویسی جو کرتے تھے تو اپنے جسم کی وجہ سے یہ جو ہے وہ حکمہ کے اندر پلوان حکیم کے طور پر حکمت حکیم پلوان جو ہے یہ نام سے مشہور تھے انہوں نے نہ صرف جو ہے وہ اپنے والد صاحب بڑے بھائی حاجی ابراہیم سے علم حاصل کیا بلکہ جو ہے یہ خود بھی انہوں نے بہت زیادہ جو ہے وہ تعلیم و تربیت جو ہے وہ حاصل کی
और तालीम देने में भी जो है वो इनकी सलाहियत बहुत ज़्यादा थी। ये लोगों को मुफ्त तालीम दिया करते थे, तो ताकि तिब की तालीम मुफ्त दिया करते थे और खुश मिजाज थे, बड़े शौक से ये पढ़ाते थे और वर्जिश करने से जो है इनका जिस्म जो है बड़ा प्यारा और जो है गुट्ठा हो गया था, यानी कि गुट्ठा कहते हैं मतलब कि स्ट्रॉन्ग एंड पावरफुल, स्ट्रॉन्ग एंड पावरफुल इनका जिस्म जो है गुद्दा हुआ जो है, आप इसको भी समझ लें। तो इस तरह पहलवानों के अंदर इनका इंतखाब जो होता था, तो इस तरह से इनका जिस्म जो है इन्होंने बनाया हुआ था खुराक खा के और खुराकें खा के चले ये कह लें। तो इनका जिस्म जो है माशाल्लाह इतना प्यारा था कि लोग जो है ये बहुत ही इनके रश करते थे इनके जिस्म पे, और ये सर्दियों में भी गर्म कपड़ा नहीं पहनते थे, इनको सर्दी लगती नहीं थी। जब इंसान के अंदर कुव्वत मुदाफत ज़्यादा हो, कुव्वत जो है वो गर्मी ज़्यादा हो और इंसान के अंदर जो है जिस्म गुदा हुआ हो, तो वो वाकई जो है हर किस्म के मौसम को बर्दाश्त कर लेता है। तो हमें जो है वो बहुत से लोग हमारे इतने नाराज होते हैं, वो थोड़ी सी गर्मी को भी बर्दाश्त नहीं करते, थोड़ी सी सर्दी को बर्दाश्त नहीं कर सकते। असल में वो लोग वर्जिश नहीं करते, सैर नहीं करते, अपने खुराक का ख्याल नहीं रखते और इस तरीके से और बहुत से ऐसे अफाल को सर अंजाम देते हैं, यानी कि खाने का ख्याल जाएगी वाई बाती चीजें खानी, आलू चावल चीनी घी को जो परहेज नहीं करना, और आलू जो है वो ज्यादा से ज्यादा नान खाने और जो जितनी भी चीजें उनको जो मुनासब हुआ वो खाने के, गोश्त खाते थे प्योर गोश्त, और उसके बाद सरदाई पीते थे ये प्योर सरदाई। तो इसलिए इनका जिस्म जो है गोश्त की वजह से बेहतरीन गुठा हुआ हो गया, और फिर जो वर्जिश बहुत करते थे, तो सुबह भी खाने में जाना और शाम को भी खाने में जाना, और पहलवानों के साथ इनका जो है मुकाबला होना, कबड्डी के बेहतरीन माहिर थे और इस तरीके से जो है खुद भी कबड्डी खेलते थे और अपने दोस्तों को भी कबड्डी का जो है वो मशवरा देते थे। इस तरह से हकीम साहब जो है मुख्तलिफ चीज़ों से जो है वो लोगों का इलाज करते थे। इनके मतलब पे जो है अक्सर भीड़ लगी रहती थी, पहलवान साहब को लोग देखने के लिए तरसते थे कि पहलवान को, हम हकीम पहलवान को देखने के लिए जो है वो जाए, सुरख रंग प्यारा सा जो है वो लेकिन, और तेरा जो है वो कुल्ले वाली टोपी जो है वो जिसके ऊपर कुल्ला होता था वो पहनते थे, और इंतहाई ज्यादा खूबसूरत और जो है बाजौक और सफेद रंग के जो है ये कॉटन का सूट पहन के अपने मतलब पे खूबसूरती अंदाज में बैठा करते थे, अपने मुलाजमीन को जो है वो स्पेशल हदायत करते थे कि जो भी मेरे पास आना है तो स्पेशल जो है ये लोग जो है ये मुझे साफ सुथरा रोजाना नहाना, मसवाक करना, ब्रश करना, अपने आप को साफ रखना जो है इनकी आदत थी, तो सफाई को निसब आबाद ये समझते थे। इस तरीके से लोग जो है इनकी शख्सियत को देखने के लिए आते थे कि ना सिर्फ इनको दवाई लेने के लिए नवाब और जितनी भी इर्द गिर्द की रियासतें थे लखनऊ के साथ, वो सिर्फ इनको कई लोग देखने के लिए, औरतें देखने के लिए आती थी, रशक करते थे कि इतना जबरदस्त और खूबसूरत जवान हमने जो है वो पहली दफा जो है देखा है, और इस तरीके से बूढ़े होने के साथ साथ भी जो ये जवान ही रहे। तो इनके जो जितने भी जवानी के किस्से हैं बहुत मशहूर है, इनकी जवानी को बरकरार रखने के लिए इन्होंने खुद भी नुस्खे खाए और जो है दूसरों को भी नुस्खे जो है वो बना के दिए, दूसरों को भी मजबूर बना के दिए और खुद भी अपनी सेहत का बेहतरीन ख्याल रखा, और आखिरी दम तक इनको कोई बीमारी जो है वो टच भी नहीं की। आप अंदाजा करें कि अल्लाह ताला ने इनको इतनी ज्यादा सेहत तंदुरुस्ती और कुवत दी थी कि कोई भी बीमारी इनके अंदर जाए टच भी नहीं की, और ये खुशहाल थे, इतने ज्यादा खुश के मजाक किया करते थे, हर मरीज को जाए मजाक किया करते थे। अगर किसी के ज्यादा बच्चे होते थे तो उसको मजाकिया तौर पर ये कहते थे कि यार थोड़ा सा जो है वो काम हल्का रखो, और अगर किसी के कम बच्चे होते थे तो दुआ कर लेते थे कि यार अल्लाह तुम्हें ज्यादा बच्चे दे, मरीजों को ज्ञान और प्यार देते थे, बहुत ज्यादा जो है वो मरीजों का अहमियत देते थे और मरीजों को अपने जो है वो बहुत से लोगों को फ्री दवाई दे देते थे। नवाबों से जो है इनका तल्लक था, तो जिनसे जो है वो ज्यादा से ज्यादा ये पैसे जो है नवाब खुद इनको चंदा देते थे, हकीम साहब को मतलब इतना चंदा जो है इनकी इतनी जो है ये चीज जो है दिए, इस तरीके से इनका जो है वो बाहर से जो है नवाब, उस वक्त नवाबों का दौर था रियासतों के अंदर से जो है इनको पेंशनें आती थी, पेंशनों का मतलब ये पैसे आते थे, शर्फी आती थी जो ये गरीबों पर लटा देते थे, तो देने से इनका रिस्क जो है बढ़ता है। मैंने भी देखा है
कि जब हम ज़कात देते हैं, खराज करते हैं, सदका देते हैं तो हमारे रिज़्क में जो है वो अजाफा होता है। फिर उनके पास बहुत से मरीज आते थे, हर वक्त जो है वो मरीजों की लाइनें लगी होती थी, लेकिन ये मतलब पे जो है टाइम से आते थे और टाइम पे जाते थे, और किसी को भी जो है ये नवाब भी आ गए तो उसको पीछे मतलब उसकी जगह जहाँ पे आया तो उसको वहां पे बिठाना है। तो अगर कोई नवाब उठ के आता था तो उसको माजत कर लेते थे कि भाई अब आपकी बारी जब आएगी तो आपने जो है वो आना है, अगर नई दवाई लेनी तो आप जा सकते हैं, मुझे कोई इतराज नहीं, मेरा रिजक अल्लाह के पास है और जो मुझे मिल के रहना है। मुझसे दवाई लेनी है तो आप अपनी बारी का इंतजार करें, अगर किसी और से लेनी है तो आप सत बिस्मिल्लाह जो है वो तशरीफ ले जा सकते हैं। तो इस तरीके से जो है ये खास जो है वो गोतबा का इनकलाब जो है बड़ा मशहूर था, क्योंकि खुद भी जो है वो बहुत बड़े जो है तबीब थे, और इनका जो है जो नुस्खा जात थे जो इन्होंने खुद मजूदे बना के खाई, तो अक्सर नवाब कहा करते कि हकीम साहब जो आप खाते हैं हमें भी खिलाएं। तो इस तरीके से हकीम साहब जो है उनको जो है वो नुस्खे बना के जो मजूदे जो है बना के देते थे, तो बहुत से जो है वो उमरा और रुसा जो है इनको जो है बतौर गिफ्ट जो है वो बहुत सी शर्फियाँ जो है वो दे देते थे, क्योंकि वो इनको खुश करते थे और वो उनको खुश कर देते थे। तो इस तरीके से जो है वो अभी एक दो वाक़ात में आपको सुना के जो है इसको वाइंड अप करते हैं। तो एक नवाब साहब की बीवी का इंतकाल हो गया, उनकी उम्र 45 साल थी, तो नवाब साहब ने जो है वो 17 साल की एक नई लड़की से शादी कर ली, दूसरी शादी। अब जो है ये मसला उनको ये बन गया कि वो हक़ ज़ौजियत अदा करने के काबिल ना रहे, नई बीवी नई लड़की और नया माहौल नई जगह, तो इस तरह से नवाब साहब ने अपने आप में जो है ये कमजोरी फील की और जो है वो हकीम साहब से इसका जो है वो जिक्र किया। तो हकीम साहब ने कहा कोई ऐसी बात नहीं, पहले तो उनको मजाक के तौर पे कहा कि अगर आपसे काबू भी कोई जो है वो होता काम तो आप जो है ये, लेकिन वो गलत बात है, वो मतलब जो है करने के काबिल नहीं है। तो मतलब ये हकीम साहब ने मजाक उनको किया नवाब साहब को, तो मजाक में उनको जो है सारी सेटिस्फेक्शन जो है वो कर दी। तो इस तरीके से उन्होंने जो है एक मजबूर बना के हकीम साहब ने रईस का या नवाब साहब का जो है वो मुआयना करने के बाद जो है जोफे असाब का जो है ये उन्होंने इसको तजवीज किया कि आपको जोफे असाब हो गया है, और ये मजूल तैयार करके दी जिसका नाम जो है मजूल खास रखा उन्होंने। इसमें जो है वो बसबासा, फलंजान 7 कॉफी 100 ग्राम, 7 साला मिश्री सकाकल मिश्री जर बनातंज संबल तैयब असारून जिसको हम छोटी चंदन भी कहते हैं, तो ये हर एक 50 ग्राम मस्तकी रूमी दारचीनी अर्द खुर खारकश, तो अर्द कहते हैं आटे को, मेरे दोस्तों मेरे जानते हैं क्योंकि वो मुझसे ज़्यादा हकीम है, बड़े हकीम है जी। तो मैं इसके साथ ही मुख्तलिफ हुक्मा का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि वो अपने कार्डों के साथ जो है वो सिविल अस्पताल में जो है अलाइड हॉस्पिटल 2 में बहुत से मरीज रेफर कर रहे हैं, मैं तो बहुत मशहूर हूँ। ख़ास तौर पर मैं डॉक्टर मुरीद अब्बास साहब का बहुत मशहूर हूँ कि वो जो है तकरीबन रोज जो है 4-5 मरीज जो है वो रेफर कर रहे हैं। इसी तरीके से और भी बहुत से जो है वो शोभा टिप जो है डिपार्टमेंट इंडस्ट्रियल मेडिसिन के साथ जो है वो सिविल अस्पताल में तामल कर रहे हैं, मैं उनको इंतहाई ज़्यादा मशहूर हूँ। अब माशाल्लाह मरीजों की तादाद में इजाफा हो रहा है, अब जो है तकरीबन जो है वो 150-200 मरीज जो है डेली देख के जो है वो उठते हैं। तो मैं अपने तमाम जितने भी दोस्तों ने मेरे साथ तामल किया है, ख़ासतौर पर डॉक्टर मुरीद अब्बास साहब ने और जितने भी हुक्मा ने जो अपनी चिट लिख के भी भेजते हैं, मैं उनके मुफ्त टेस्ट भी करवाता हूँ, तो मैं उनका इंतहाई ज़्यादा मशहूर हूँ। तो अगर इसी तरह से तामिल करते रहे तो हमारी सीटें कभी ख़त्म नहीं होंगी। तो मैं लेकिन अफसोस है मुझे कि डीसी यूनिवर्सिटी से मुझे कोई तामन जो है वो अभी तक नहीं मिला, ना ही उनका कोई रेफर किया मरीज आया है अभी तक, ना ही उनके जो है कुछ स्टूडेंट्स आते हैं और ना ही वो खुद तशरीफ लाते हैं। तो ये मेरे लिए जो है वो बाइस से शर्म भी है और बाइस से जो है वो नदामत भी है। तो ईस्टर्न मेडिसिन का शोभा जो है वो हमारे हॉस्पिटल में मौजूद होने के बावजूद जो है वो कोई भी बंदा जो है वहाँ पे जो है वो ईस्टर्न मेडिसिन का नहीं आता। फाजल तिबुजराहत दोस्त जो है वो बहुत ज़्यादा माशाल्लाह तामल कर रहे हैं, मैं इनका बहुत ज़्यादा मशहूर हूँ।
और जितने भी हमारे होम्योपैथ हजरात हैं वो भी जो है वो मेरे साथ बहुत ज़्यादा तामन ईस्टर्न मेडिसिन के साथ कर रहे हैं, तो मैं उनका बहुत ज़्यादा मशहूर हूँ। तो इस तरीके से जो है ये ब्रीक पीस का जो है ये उन्होंने जो हर एक 25 ग्राम जाफरान 2 ग्राम सबको ब्रीक पीस का जो है अरे गौजबान कान सफ़ेद चीनी को कहते हैं, इसमें जो यह शहद मिला के जो है शहद जो इसको जो मजूद तैयार किया और 9 ग्राम मजूद जो उनको खाने के लिए दिया और साथ जो है वो हब्बे हाजम मेरे पास जो है तो खीरी है हब्बे हाजम है हब्बे कमल चादरी है इस तरह की बहुत सी दवाइयाँ जो हम हाजमे के लिए जो इस्तेमाल करते हैं तो उन्होंने दी। हमारी फक्की बड़ी मशहूर है, आपको मैंने पहले भी बताया था कि फक्की लेने के लिए जो है डॉक्टर हुक्मा और जो है वो हमारा सारा अमला नैब कासद और ये जितने भी मतलब कि हमारे टीवी वाले और बहुत से लोग हमारे पास फक्की लेने के लिए सारा दिन जो है वो आते रहते हैं, पर्ची बनती रहती है और हम फक्कियाँ देते रहते हैं। तो ये हमारी फक्की जो है पूरे हॉस्पिटल के अंदर बल्कि फैसलाबाद से बाहर भी अब जा रही है, तो मैं इनका जो बहुत मशहूर हूँ तमाम दोस्तों का जिन्होंने हमारी फक्की को पसंद किया और ये सुबह पे हाजम के नाम से हम इसको तैयार करते हैं, मैं इनका बहुत मशहूर हूँ जी। तो आखिर में जो तिला खास उन्होंने दिया जिसमें खरातीन कैंटे को कहते हैं, इसमें जिंक होता है बेसिकली तौर पर और ये इसमें तांबा होता है थोड़ा सा, तो ये बहुत ही मुफीद है। 50 ग्राम हड़ताल जो है वो तबकी जो है ये उन्होंने इस्तेमाल किया, अकर करा बेर बूटी जो है हर एक 10 ग्राम, कुंजत सफ़ेद जिनको हम रोगने कुंजत भी कहते हैं, तिलों का तेल जो है वो 100 ग्राम लेके उसके अंदर जो है इसको रख के जो है शीशी के अंदर जो है ये तिला तैयार करके जो है मरीज को दिया, तो इस तरह से जो है वो दोबारा जो है वो अपने असाबी कमजोरी उनकी दूर हो गई और वह हक़ ज़ौजियत अदा करने के काबिल हो गए और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के जो है इस तरीके से अपने आप को उन्होंने और फिर इतला फरमाई और हकीम साहब को जो है हज़ारों अशरफियों को बतौर इनाम जो है से नवाजा और हकीम साहब का मतलब जो है इतहा ज़्यादा खूबसूरत और खूब जो है वो बेहतरीन बना दिया, उसके अंदर जो है बेहतरीन कुमकुम लगा दिए और जो है बेहतरीन बैठने के लिए मरीजों का इंतज़ाम कर दिया। रईस जो है वो नवाब साहब थे, उनके पास जो है बहुत सी दौलत थी, तो उन्होंने जो हकीम साहब के मतलब पे जो है वो अपनी दौलत को खर्च किया और इस तरीके से जो है वो हकीम साहब का मतलब जो है वो दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की करने लगा। करोड़ों रुपये उन्होंने जो है शर्फियाँ उन्होंने जो है बहुत सी जो है वो शर्फियाँ मरीजों की फलाह बहबूद और अद्वियात के लिए जो है वक़्फ़ कर दी और हकीम साहब का वजीफा जो है वो चलता रहा। इस तरीके से जो है वो ये जो है वो सिलसिला जारी रहा। तो हकीम साहब की कामयाबी और नाकामी जो है ये अल्लाह ताला के हाथ में थी। तो इस तरीके से जो है हकीम इस्माइल साहब जिनका हम जिक्र कर चुके हैं, तो बहुत ही जो है वो काबिल और जो है वो परशनास और खुश मिजाज और बहुत हेल्थी, खुद भी अपनी सेहत का ख्याल रखने वाले और दूसरों को भी जो है प्यार से मजाक में और जो है अपनी सेहत का ख्याल रखने वाले का मशवरा, और जो मतलब बड़े जो कमजोर लोग आते थे उसको ये कहते थे कि भाई कुछ खाओ पियो भाई, जो मोटे लोग आते हैं उनको कह रहे यार खाना छोड़ दो कुछ काम कर दो प्लीज। तो इस तरीके से कि इंसान जाइए इसका इलाज करते थे जी। तो आज हमारा दूसरा टॉपिक है, इसको थोड़ा सा टच कर लेते हैं जी, जब तक तो दूसरा मुकर नहीं आता तो हम दूसरा टॉपिक जो है वो टच करते हैं जी। तो जब कोई दूसरा मुकर आ जाएगा तो मैं जो है ये अपना लेक्चर वाइंड अप कर दूंगा, पेंडिंग कर दूंगा कल के ऊपर। तो मुझे कोई मुकर नज़र नहीं आ रहा है, इसलिए जो है मैं अपने जो है ये चीज़ों को जारी रखता हूँ। हकीम साहब के जिक्र के बाद एंटरप्रेन्योरशिप नीड ऑफ द टाइम, वक्त की जरूरत है, एंटरप्रेन्योरशिप जो है ये वक्त की जरूरत है। एंटरप्रेन्योरशिप क्या होती है ये आपने जो है देखना है कि क्या होती है, तो अभी हम इसको पहले समझ लेते हैं फिर इसको जो है देखेंगे कि ये क्या होती है। तो अगर किसी साथी को पता है कि एंटरप्रेन्योरशिप क्या होती है तो वो जरूर जो है ये मैसेज कर दे या बता दे। तो इसमें जो है थोड़ा सा हम आइडिया दे देते हैं आपको कि थिंकिंग एंड मेकिंग आइडियाज हैपन, कि बड़ी सोच से बड़े आइडिया या ख्याल जन्म लेते हैं। तो ये इसका जो है बेसिक आइडिया होता है कि हम जो है जो भी ख्याल सोचते हैं
हमारी सोच जो है वो पॉजिटिव और नेगेटिव होती है, इसी को जो है वो एंटरप्रेन्योरशिप कहते हैं कि हमने जो बिजनेस करना है, हमने मदद करना है, हमने जो भी जो है वो बड़े होकर करना है, उसमें जो है वो हमारे आइडियाज, हमारी ट्रेजरीज, हमारे स्ट्रेटजीज, हमारे जो जितने भी जो है स्किल्स, हमने जो भी सीखा है उनको अपना के जो है हम बेहतर तरीके से अपनी लाइफ और फ्यूचर को जो है सिक्योर कर सकते हैं। तो जब तक जो है ये आप नहीं करेंगे उस वक्त तक जो है ये अपनी जो है वो लाइफ को आप सिक्योर नहीं कर सकते, बल्कि जो है जिंदगी के धक्के खाने पड़ते हैं, जिंदगी के अंदर बहुत ज्यादा जो है वो खराबी हो जाती है और जिंदगी जो है वो अजाब बन जाती है बाद लोगों के लिए जो ये चीजें जो है वो नहीं अपनाते, और ये जो चीजें अपना लेते हैं उनके लिए जिंदगी जो है वो बड़ी आसान हो जाती है और वो बड़ी आसानी से जो है अपनी जिंदगी को अच्छे तरीके से गुजार सकते हैं। जिंदगी के बारे में आप क्या जानते हैं? क्या आप जानते हैं जिंदगी क्या है? क्या आप जानते हैं जिंदगी क्या है? व्हाट इज लाइफ? डू यू नो लाइफ अबाउट? आप जो है वो क्या जानते हैं? क्रिटिक वैल्यू, इसकी जो है वो कौन सी वैल्यू जो है, कौन सी इसकी जो है वो कदर क्या है, इसकी जो है वो अहमियत क्या है जिंदगी की? टेक इन कैलकुलेट रिस्क, क्या आप जो है वो रिस्क या जो है किसी भी चीज के मतलब जो है लेते हैं या नहीं लेते, यानी कि आप खतरात को मोल लेते हैं। रिस्क का मतलब खतरात, तो जब तक कोई भी खतरात को मोल नहीं लेता उस वक्त तक जो है वो कामयाब नहीं होता। तो हमें खतरात का मुकाबला करके आगे बढ़ना होता है। हमें जो है वो खेचने वाले बहुत से लोग होते हैं, अगर आप इजाजत दें तो 2-3 शेयर भी हम जो है उनके साथ जो है वो आपसे शेयर कर लें जी। देखा जो तीर खाने के कमालगाह की तरफ, देखा जो तीर खाने के कमालगाह की तरफ अपने ही दोस्तों से मुलाकात हो गई। तो बहुत से अपने दोस्त जो है वो हमें पीछा करने की कोशिश करते हैं, लेग पुलिंग आम है और हमें इससे जो है बचना चाहिए। टेकिंग कैलकुलेट रिस्क, रिस्क जो है हमें सबसे पहले जो है ये खतरात को जो है जानना चाहिए, खतरात को मोल लेना चाहिए। तो इसी तरीके से इसमें कितने जो है लिसनिंग ऑफ योर हार्ट, अपने दिल की आवाज सुने, फिर कोई काम करें, फिर किसी खतरे को जो है मोल लें, और इसके बगैर जो है आप कोई भी काम जो है वो ना करें, तो खुदा खुद अमीर मजलिस हो तो वो अंदर लामका खुसरू, खुदा खुद अमीर मजलिस हो तो वो दे अंदर लामका खुसरू, मोहम्मद शमाए महफिल हो तो मोहम्मद शमाए महफिल हो तो शब पाए कर सुन योदम, माले हराम भूत माले हराम दीस। तो माले हराम भूत ये फारसी की कुछ बातें हैं, मेरे दोस्तों को समझ तो आ गई होगी जिन्होंने असल में हमारे यहाँ पे जो है हम हिकमत पढ़ते हैं, तो हिकमत के अंदर हमें जो है चार लैंग्वेज जो है वो अक्सर पढ़ाई जाती है, जिसमें फारसी, अरबी के अल्फाज, उर्दू और हमारी जो है वो तिब के अल्फाज जो है वो शामिल होते हैं। इसलिए जो है वो माले हराम भूत माले हराम रस, कि जो जहाँ से जो है हराम का माल आता है वहाँ ही चला जाता है। तो इस तरीके से जो है लिसनिंग योर हार्ट, अपने दिल की आवाज सुने और फिर कोई काम करें, रियलाइजिंग योर एस्पिरेशन, तो आपने जो है वो दिल के ख्यालात को जो है हमेशा मद्देनजर रखकर कोई भी काम करें। एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो इन्हीं चीजों का जो है वो नाम है, जिसमें क्या होता है बेसिकली तौर पर एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर जो है कोई भी बंदा जो है
जब कोई भी काम सर अंजाम देने के लिए कोशिश करता है, सोचता है, तो उसमें जो है जो एक मंसूबा बनाता है, इसकी अहमियत हमेशा जो है वो बदलती रहती है। हम जो है अभी कुछ सोचते हैं, बाद में कुछ सोचते हैं, इसमें जो है दुनिया की तो तब्दीलियों का बायस है, तब्दीली आती रहती है। और हम जब भी कोई जो है वो बिजनेस करते हैं, शुरू करते हैं, इसमें हमें जो है वो खतरा या रिस्क जो है वो लेना पड़ता है। और इसमें जो है वो किसी भी दुश्मनी का जो है जिसके अंदर हम खास तौर पर माशी तौर पर जो है खतरा मोल लेने के जो काबिल नहीं होते, लेकिन हमें लेना पड़ता है। माशी तौर पर तो यह है कि हम जो है वो हमारी इकोनॉमिकल कंडीशन जो है ये इस काबिल नहीं होती कि हम सरमाया कहीं लगा दें, वो डूब जाए, को लेके भाग जाए। तो इस तरीके से जो है वो हमें बड़ी सोच समझ के जो है वो अपनी कि हम जो है वो कैसे जो है वो अपने नए कारोबार का आगाज करें, नई चीजों को कैसे जो है वो ग्राफ्ट करें, पुरानी चीजें तो चल रही है उसमें कैसे तब्दीलियां ला के नया कारोबार शुरू किया जाए। एंटरप्रेन्योरशिप में अक्सर देखा गया है कि जो नए ख्याल को सामने लाते हैं और काम शुरू कर देते हैं, अच्छी सर्विस मुहैया करते हैं और अच्छी महारत और तरीकाकार को अपनाते हैं, तो कामयाबी बहुत ज्यादा जो है वो उनकी जो है वो हमेशा जो है उनकी पूरी उम्मीद हो जाते हैं, वो तो उनके जो है रोशन उम्मीद हो जाते हैं, यानी कि पूरी उम्मीद हो जाते हैं। लोगों के ख्याल नई चीजें और नए जो है बलबले और नई तालीम जो है वो जोश हमें जो है दिलाती है कि हम कोई नई चीज है लोगों का उसकी तरफ रुझान हो जाता है। कोई नई दुकान खुलती है ना, जब हम नया नया टीवी लाए तो मैं 24 घंटे टीवी देखता रहता था, तो जब भी कोई नई चीज आती है तो हम उसकी तरफ जो है हर बंदा उसकी तरफ रुझू करता है। तो एक मिसाल मैं और देता हूँ, मेरा गाँव है मलकपुर निशाताबाद के साथ, तो आज से तकरीबन मैंने 30 साल पहले वहां पे मेरी जमीन है, वो मैंने ना वहां पे मेरे वालिद साहब ने लोगों के खाते बनाए थे, उनको मैंने ग्राह के ना, तो वहां पे मैंने जो है ये 3 क्वार्टर बना दिए लोगों के रहने के लिए। तो मैंने सबसे पहले वहां पे जाके ना, वो एक टैंकी होती है प्रेशर टैंकी जिसको कहते हैं, उसके साथ जो है वो डोंकी पंप मैंने लगाया। तो प्रेशर टैंकी को जब प्रेशर कम हो जाता है तो वो स्विच ऑन हो जाता है जिसकी वजह से मोटर चल पड़ती है। तो पूरा गांव हमारा जो है वो देखने के लिए आया कि रमजान साहब ने जो है गांव में आके कैसी जो है उनकी काम किया है कि जब टूटी खोलते हैं तो पानी आ जाता है। तो वो मेरे क्वार्टर इस तरह से जो है वो आसानी से जो है चंद दिनों के अंदर ही वो जो है वो किराए पे चढ़ गए, क्योंकि उसके अंदर वो टूटी वाला मामला जो है ना उसने अपने मेरे पूरे गाँव के अलावा जो है दूसरे गाँव में भी इसको जो दूर कर दिया। तो नई चीज उसमें जो है अभी किसी को पता नहीं था प्रेशर टैंकी क्या होती है, ये स्विच क्या होता है और ये जो कैसे, पहले तो हम नलका इस्तेमाल करते थे ना हमारे दौर में, उसके बाद ये मैंने जो है ये गाँव में जाके पहली दफा जो है ये प्रेशर टैंकी लगाई और उसके साथ स्विच प्रेशर स्विच भी लगाया, और जिसके जो है जब टूटी खोल देते तो पानी कम हो जाता था तो वो खुद खुद जो है वो स्विच की वजह से जो है वो ऑन हो जाता था, मोटर चलनी शुरू हो जाती थी। तो इस तरीके से एक नई चीज जब भी इंसान जो है वो करता है, ये शुरू करता है, तो हर बंदा जो उसकी तरफ रागब होता है। तो हिम्मत की तरफ भी बहुत से लोग जो है ये रागब हो चुके हैं, बाहर के मुल्कों में तो बहुत से है, लेकिन अभी जो है हमने नए बात करते हैं, हम हर्बल क्लिनिक को जो है वो हर्बल मेडिसिन को जो अभी जैसे बकाल साहब ने हजामा को जाएंगे हमारे काउंसिल ने इसको डिस्कस करवा दिया है। तो इस तरीके से नई चीजें ये जो है लोगों के रुझान जो है ये नया रुझान जो है पैदा हो रहा है, इसी को जो इंटरप्रिटेशन जो है वो कहते हैं। तो ये जो है दबाने की जरूरत है, तो नए लोग ख्याल नई चीजों को जो है वो लाते हैं। तलीम तिब को अपना ही जो है वो है जिसमें आपको अपने आप को जो है बदलने की बहुत ज्यादा जरूरत है कि हम जो है वो अगर ना बदलेंगे तो हम फेल हो जाएंगे। तो इसमें जो है वो जदीद
तरक्याती काम जदीद तरक्याती हम मतलब को जाए जदीद जाए जो जैसे कि आवाम देखना चाहती है हमारे मतलब में जाए हो ए सी लगा हो खूबसूरत बैठने के लिए चेयर हो और बाहर जो है खूबसूरत बोर्ड लगा हो और इसी तरीके से ये चीज़ें जो है वो अब आवाम की जरूरत बन चुकी है। जिस दुकान के अंदर जिस क्लिनिक के अंदर जिस जो है वो जगह के अंदर ये चीज़ें मौजूद होंगी वहाँ लोगों का रुझान होगा। लोगों को अब लोग सहूलत को जो है वो अरे ऊंचा दुकान और फीकी पकवान जो है का मुहावरा पहले चलता था अब नहीं चलता है। अब ऊंची दुकान पे ही लोग जाते हैं बेशक वहां पे जाए जो मर्जी हो। तो इसलिए लोग जो है अब रुझान जो है ये लोगों का जो है ये इस तरफ जो है वो हो गया है। तो इसलिए हमें जो है वो अपने फ्यूचर के लिए इसमें जो है वो स्टार्टअप के लिए फ्यूचर के लिए जो है वो नीड ऑफ द टाइम जो है वक्त की जरूरत है कि हमें अपने आप को जो है हर हकीम को हर जो है ये हर्बलिस्ट को अपने आप को जो है तब्दील करने के लिए जो है वो जरूरत है। जिसमें महारतों में जो है वो खूबसूरती के लिए जो है वो के अलावा काम से मोहब्बत लगन की वजह से लोगों का रुझान खींच लेती है। उन्होंने मैंने आपको बताया कि नई चीज जब भी जाए ये मैंने आपको दो तीन मिसालें भी दी है वो टैंकी वाली मिसाल और इस तरीके से जो है तो इस तरीके से जो नई चीज जो है वो अट्रैक्शन पैदा करती है। यूरोप और तरक्की याफ्ता ममालिक के अंदर जो है ये बहुत ज्यादा जो है वो आम पाया जाता है कि हम जो है वो नई चीज को देखें और नई इजादात को और नई दरियाफ्त को जो है वो वहां पे अपनाएं। तो वहां पे जो इन चीजों को जो है वो बहुत ज्यादा जो इनकी कदर भी की जाती है और उनको बहुत ज्यादा अहमियत भी दी जाती है। तो इस तरह से जो है लोगों को इलाज जो है इसके लिए जो है वो बुरे असरात एलोपैथिक इलाज के बुरे असरात से हमें आगाह करना चाहिए और इसी तरीके से हमें जो है वो ज्यादा से ज्यादा अपने इलाज के फायदे को लोगों से आगाह करना चाहिए। तो अपने इलाज जो है अपने तिल का इलाज जो जिसमें हर्बल तरीकाकार नया तरीकाकार है या जामा का एक नया तरीकाकार है उससे हमें जो है लोगों को जो है मुतासर भी करना चाहिए। हमारी एफिशिएंसी जो है वो लोग देखते हैं हमारी जो है वो एफिशिएंसी को भी लोग देखते हैं कि हमारी कारकर्दगी को लोग देखते हैं और जिसकी वजह से जो है ये हमें जो है वो आगे बढ़ने का मौका जो है मिलता है। तो जैसे कि हमारे भाइयों के अंदर इत्तेहाद है हमारे अंदर भी होना चाहिए। बेशक कोई ग्रेजुएट है या कि कोई फादर से गुजरात है इन सब के दरमियान जब तक जो है अहम आगे नहीं होगी हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। तो ये बहुत जरूरी है। तो इस तरह से जो है वो एंटरप्रेन्योर जो है वो शख्स होता है एंटरप्रेन्योर जो है वो कौन सा शख्स होता है जो कि काम को ऑर्गेनाइज करता है यानी कि किसी भी चीज़ को जो है वो ऑर्गेनाइज करके जो है वो पूरे तरीके से जो है वो पहले उसका प्लानिंग करता है और उसके बाद जो है उसको ऑर्गेनाइज करता है और चीज़ों को इकट्ठी करने और उसकी मैनेजमेंट में उसमें जो है वो मैनेजमेंट करता है और इस तरीका को इस्तेमाल करते हुए खतरात यानी कि रिस्क को जो निपटने से जो है वो बिजनेस और एंटरप्रेन्योर को शुरू कर देता है। एंटरप्रेन्योर जो है एक एजेंट है जो तब्दीलियां लाता है और लाने की कोशिश करता है यानी इसमें जो है वो तब्दीलियां ला भी सकता है या सिर्फ कोशिश करता है कि मेरी तरफ से ये तब्दीली आ जाएगी हम नए तरीके से हर्बल मेडिसिन को आप देखे तो मजूलों को हम जो है ये टॉफी की सूरत में अगर देना शुरू कर दें लोगों को वो काट के जैसे बर्फी होती है ऐसे बना दें और इस तरह नए आइडिया देखिए नए आइडिया बहुत से आइडियाज है ऐसी कोई बात नहीं। मजूल बच्चे खाना पसंद नहीं करते इसी तरीके से अगर हम लॉक पिस्ता को हम ध्यान छोटे छोटे टुकड़े तो वो लोकस पिस्ता को हम जो है बच्चों को खिला सकते हैं बड़ी आसानी से दूध में घोल के पिला सकते हैं। इस तरीके से हम जो है वर्गों के अंदर तब्दीली कर सकते हैं और जो है नई जो है ये की पैकिंग बेहतर कर सकते हैं। लेवेंडर के ऊपर जो है मेरे पास छत मौजूद है उसके ऊपर जो है देखिए उसमें उन्होंने जो है इसकी लेवेंडर जो है लेवेंडर सूद उसको कहते हैं ये पौधे उन्होंने उगाए भी हैं वहाँ पे इंग्लैंड के अंदर वो पूरी रिसर्च मेरे पास पूरी बुक मौजूद है अगर कोई दोस्त लेना चाहता तो उसको जो है वो भेज भी दूंगा। तो उसके लेवेंडर जो है ये जो है तंदूस है उसके फूलों से खुशबू आती है बड़ी प्यारी हम तो उसको नहीं सिर्फ उस तंदूस का दुर्बे दबा के लिए इस्तेमाल करते हैं लेकिन उससे जो है वो मोमबत्तियां बनाते हैं
और उसके बाद जो है इसको जो है बहुत ज्यादा इसके फायदे जो है लेवेंडर को उठाते हैं। लेवेंडर की खुशबू जो है ये बड़ी प्यारी होती है, बहुत ही अच्छी खुशबू होती है। इसको जो स्प्रे के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, मच्छर मारने के लिए इस्तेमाल करते हैं, कमरे के माहौल को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं और बगीचे में इसको उगाते हैं। बड़े प्यारे इसके जो है सफेद और गुलाबी रंग के फूल होते हैं। ये कुछ चीजें नई मुझे जो है कुछ दोस्तों ने साबुन वगैरह शुरू किए हैं, कुछ जो है वो कॉस्मेटिक में जो है वो हर्बल का बहुत ज्यादा रुझान है। तो आप कोशिश करके देखें कि हर्बल के अंदर जो है ये कॉस्मेटिक का जो है रुझान जो है बहुत ज्यादा हो रहा है। ये अभी जो है ये मेरे पास एक बायोपास एक क्रीम पड़ी हुई ब्यूटी क्रीम, तो इस तरीके से और भी बहुत सी जो है ब्यूटी क्रीम जो है जो कि हमारे लिए बहुत ही मुफीद है। तो ये हल्की हल्की चीज हमारी जितनी भी चीजें है ना अंदर ये छोटी छोटी हर्बल चीजें जो है इसके अंदर शामिल है और ये हर्बल मटीरियल इसके अंदर और एरोमोपैथी की बहुत सी मेरे पास बुक मौजूद है जिसमें जो है आप उसको उससे फायदा उठा सकते हैं और एरोमाथेरेपी और वॉलेटाइल के मुतलक आप जो है उससे लेके जो है आप ऐसी प्रोडक्ट तैयार करके नई प्रोडक्ट को बना के जो है वो मार्केटिंग कर सकते हैं। तो कैसे आपने मार्केटिंग करनी है जी, माशी माशक्ति हमें जो है वो माशी भी जरूरियात बोले अब जो रुझान चेंज हो रहा है कि अब लोग जो है वो हर्बल की तरफ जो है वो आ रहे हैं तो अब हमें माशी उसमें क्या होता है कि अब अंग्रेजी दवाई जो होती है जो वहां से आती है इंग्लैंड से वो इंतहाई कीमती और उसमें जो है टैक्सेस वगैरह डाल के और ये उसके मैन्युफैक्चरर और दीगर चीजें डाल के उसकी कीमत जो है आसमानों पे है। बोले तो एक जो है वो मैं आपको मिसाल देता हूँ कि हमारे एक डॉक्टर साहब है तो वो जो है वो टेंशन बेंजिन को हमारा जो है सतलोबान वो खुद पैक करके उसकी कीमत जो है वो 400 रुपया 500 रुपया ये 10 रुपए का बाजार से जो है हमारे ये पंसारी की दुकान से मिल जाता है। वो इसमें पानी डाल के डिस्टिल वाटर डाल के उसको तैयार करके तो वो लोगों को बाप लेने के लिए देते हैं, उसकी कीमत उन्होंने रखी हुई 400-450 रुपया। तो इस तरीके से बहुत से लोग जो है अब उनके काबू तो लोग आ जाते हैं लेकिन वो अब क्योंकि हकीम जो है वो उसके बेसिक चीज को जानता है। हम बहुत से फॉर्मुलेशन को जानते हैं, जब हम जो है वो क्वांटम मेडिसिन में एमफिल करते हैं या पीएचडी करते हैं तो 90% जो है हम एलोपैथिक अद्वियात के बेसिक फार्मूलों को समझ जाते हैं, ये क्या क्या फ्रॉड हो रहा है विटामिन को समझ लेते हैं और इस तरीके से दीगर चीजों को समझ लेते हैं कि हमारे साथ कौन सा फ्रॉड हो रहा है और कौन सी ट्रिपीन जो है हमारे लगे ला के जो दी जा रही है और विटामिन क्या होते हैं ये हमारे छिलके हैं जो हम रोज जो है वो फेंक देते हैं और फ्रॉड क्या है ये हम किसमें होता है तो ये जो है वो बैंगन के छिलकों के अंदर जो है जितना मर्जी आप फ्रॉड ले लें। तो ये जो है फ्लावर के ऊपर काम है डॉक्टर वकील साहब का पॉजिटिव वो भी मेरे पास मौजूद है। तो पहले सबसे माशी हमें ख्याल रखना चाहिए, दूसरा माशक्ति तौर पे मेरे जो भी मतलब फैशन है नया फैशन है नई चीजें उनको हम डिजाइन कर लेते हैं नए जो है रुझानात को खूबसूरत पैकिंग जो है ये भी एक जो है वो अहम चीज है कि जब हम खूबसूरत पैकिंग करेंगे तो इस तरीके से हमें जो है वो उसमें कम खर्च और बाला नशीन हो जाएगा। तो इस तरीके से हम जो है ये मजबूर जहान को भी मद्देनजर रखें कि हमें जो है ये इत्रियात को जो है वो ज्यादा अहमियत देनी चाहिए बनिस्बत के अल्कोहल को। तो ये मजबूर जहान है तो हम जब ये मजबूर जहान लोगों को जो है वो हलाल का एक जो है वो चीज बताएंगे लुकमा हलाल क्या है तो उसके बारे में जो है माले हराम जो है भूत माले हलाल जो है ये बहुत जरूरी है। तो इसी तरीके से जो है खीर पकाई जतन से चरखा दिया जला, खीर पकाई जतन से चरखा दिया जला चरखा पुराने जमाने में होता था जो कि रुई को जो है वो धागा बनाने के काम आता था उसको चरखा कहते थे वो लकड़ी का बना होता था तो वो जो है वो उसको जला देते खीर पकाने के लिए। हाँ जी तो इस तरीके से जो है आया कुत्ता खा गया यानी सज्जी डोल बजा। तो हमारे जो है ये मतलब जो है वो जितनी भी हमारी चीजें बनी होती हैं वो जो है हम लोग इस्तेमाल नहीं करते बल्कि दूसरे लोग जो है
वो हम दूसरे लोगों की चीज़ों को तरजीह देते हैं, हमें अपनी जो है वो पाकिस्तानी चीज़ों को तरजीह देनी चाहिए। अल्लाह ताला ने हमें मालोमाल किया हुआ है, बहुत सी नियमतें दी हुई हैं, हमारी ये चीज़ें जो है थाइमोल कहाँ से निकलता है, आपने जो मेडिसिन की बातें की, थाइमोल कहाँ से निकलता है, जंगली पुदीना हमारे पास मौजूद है, मैंथोल कहाँ से निकलता है भाई, पुदीना हमारे पास मौजूद है, जुजिनोल कहाँ से निकलता है, हाँ जी, तो वो जो है हमारे पास पिंपल मौजूद है जिसको लौंग भी कहते हैं, तो ये क्लोव ऑयल जो है इसी को जुजिनोल कहते हैं, बस एक चक्कर दिया हुआ है। अब जो है उस चक्कर के अंदर बहुत सी दुनिया जो है वो मुलबत है, तो अल्लाह ताला इनको हदायत दे। तो बस भी जरूरियात हमें जो है इसरियात को जो है वो बजाय इसके कि हम स्प्रे करें इसरियात का ज़्यादा इस्तेमाल करें, के मुताबिक इसमें जो है नए तरीके से नई चीज़ों को जो है वो हमें फौरन अपना लेना चाहिए। टीकाकार बनाना बनाया जाता है जिसमें हम मुख्तलिफ चीज़ों को जो है वो रीयूज़ भी कर सकते हैं और जो है वो मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो यानी कि अगर हमने जैसे कि रीयूज़ जो है रीसाइकिलिंग उसको कहते हैं जी, और मॉडिफाई करने का मतलब ये है कि हम उसको जो है वो उसी चीज़ को हम नए तरीके से नए जगह पे नई जो है वो तब्दीलियों के साथ जो है वो जैसे कि हमने जो है वो क्लिनिक बनाना है, फर्ज किया हर्बल क्लिनिक बनाना है, लोग नहीं जानते कि हर्बल क्या है, तो हर्बल के बारे में कोई बंदा नहीं जानता, ये एक नई चीज है। तो हर्बल हिकमत की नई टर्म है, हिकमत जो है वो हर्बल ही मेडिसिन जो है वो यानी कि जो है वो नेचुरल मेडिसिन जो है वो है। असल में लोगों को हमें जो है हिकमत से जो है वो हम किनार करवाने के लिए जो है वो नई टेक्नोलॉजी को बताना चाहिए, नई टेक्नोलॉजी के मुताबिक हमें उसको जो है वो पैकिंग खूबसूरत करके उसको जो नए तरीके से, जैसे कि हमारे यहाँ पे दाल के अंदर जो है ये जीजा रहमान का एक मतलब है बड़ा प्यारा, वो मेरे दोस्त भी है, मेरे स्टूडेंट भी है और बड़े प्यारे स्टूडेंट है मेरे जो है ये मेरे मुझसे पढ़ते रहे हैं, उनका मतलब बहुत प्यारा है। तो उस तरह से जो है वो इस तरह के मतलब जो है आपको जो है वो क्लिनिक्स बनाने चाहिए ताकि लोगों का रुझान जो है वो टिप की तरफ जो है वो हो। तो इस तरीके से जो है वो हमें हिकमत से बेहतरीन और नई टेक्नोलॉजी को अपनाते हुए अच्छा और हर्बल क्लिनिक जो है मतलब के बजाय जो है वो बनाना चाहिए, जिसमें जो है वो एमफिल जो है या पीएचडी जितने भी लोग हैं वो स्पेशलिस्ट के तौर पर बैठे हैं और लोगों का रुझान जो है वो हासिल करने के लिए सोशल मीडिया अखबारात इश्तहारात और हर्बल मेडिसिन के इलाज की खूबियाँ और अपनी जगह पर जहाँ भी आप बैठते हैं इसके इश्तहारात और दीगर लोगों को जो है वो इससे आगाह करें ताकि हमें जो है ये नई चीज़ों के मतलब जो है वो इंफॉर्मेशन जो है वो लोगों को मुहैया हो सके। तो मैंने जो अकीम साहब की बात की तो वो स्पेशल जो है वो कार्टून का सूट पहन के अपनी बग्घी में आया करते थे, मतलब बग्घी के ऊपर जो है वो 6 घोड़े लगे होते थे और सफ़ेद रंग की बग्घी को जो उस पर जो है वो मतल में आया करते थे, और जो है वो स्पेशल जब भी आते तो तमाम मुलाजमी दवाइयाँ बनाते थे, वो अपने मतलब पे आके अपनी सीट पे बैठते थे और इस तरह से जो है वो टाइम टेबल मुकर्रर था, हकीम साहब ने नब्ज़ देख के जो है वो दवाई लिखते जाना होता था। तो इस तरीके से जो है ये सॉरी टाइम का जो है मैंने ख्याल नहीं किया, टाइम जो इजाफा हो गया है, तो मैं डॉक्टर साहब का बहुत शुरू कल इसको जारी रखेंगे। एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब जो है ये बहुत ज़्यादा जो है बहुत अच्छा लेक्चर है, नई जो है वो चीज़ों को हमें कैसे अपनाना चाहिए, नए मतलब को हमें जो है वो कैसे स्टार्ट करना चाहिए और जो है हमें सरमायाकारी कैसे करनी चाहिए और हमें जो है वो अपने सरमाए को बचाना भी चाहिए और साथ साथ जो है वो आपको हुकूमत जो है 5 लाख रुपया जो है ये मतलब बनाने के लिए देगी। तो इसमें जो है ये तमाम जितने भी अगर कोई किसी को ज़रूरत हो पंजाब हेल्थ फाउंडेशन जो है तमाम हुकमा को 5 लाख रुपया जो है ये बगैर सूद के जो है ये कर्ज दे रही है मतलब बनाने के लिए। इसके बारे में जो है ये अगर किसी को मजीद इंफॉर्मेशन की ज़रूरत हो तो मुझसे जब मर्जी आप रब्ता कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट जो है मैं उनके फॉर्म भी फिल करवाऊंगा और उनको जाइए फ्री ऑफ कॉस्ट जाइए कर्जे जो लेके देंगे। इसमें 1 रुपए का भी जो है गवर्नमेंट जाइए सूद मुलवस नहीं है,
पंजाब हेल्थ फाउंडेशन के तहत जो है वो आप ये कर्जा लेके अपने खूबसूरत मदद को जो है मजीद खूबसूरत कर सकते हैं और इस तरीके से जो है वो आप डेकोरेट भी कर सकते हैं और इस काम को जो है ये खैर खैर के तौर पर जो इस्तेमाल करवा सकते हैं। तो बहुत शुक्रिया, हम इसको जारी रखेंगे। तो ये पैगाम था आज का, तो अल्लाह ताला हमें जो है ये हमारा अमीन असर हो और हमारी कामयाबियों का जो है वो बायस बने। इस तरीके से आज जो भी जो है वो हमने बात की उसके अंदर जो है वो आखर दीवाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बहुत शुक्रिया सर का और डॉक्टर साहब का और मेरे दोस्तों का। वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम, वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।